खांसी और एलर्जी इनकी समस्या प्राय होती जा रही है। उसका सबसे बड़ा कारण यह है वातावरण प्रदूषित, और दूसरा कारण यह है कि सर्दी ज़्यादा प्रारंभ होती है। रजाई या कंबल में हम ओढ़ कर सो रहे हैं, एकदम बाहर आ जाना, या गर्मी का मौसम है तो एसी में से बाहर सामान्य टेम्परेचर में आना। तो टेम्परेचर बदलने पर शरीर का अप डाउन होने से जुखाम और खांसी एलर्जी प्रारंभ होती है। तो सबसे पहले तो हम यदि रजाई में सो रहे हैं कंबल में, तो थोड़ा सा ओढ़ कर बाहर निकलें। और प्रातःकाल जिनको पीनस नासिका बहती रहती है या नासिका बंद रहती है, तो प्रातःकाल खाली पेट गर्म पानी पीना चाहिए। उसके बाद घरेलू उपाय, अदरक को नमक लगाकर खाना चाहिए, और सौंठ, मग पीपल, काली मिर्च, इनका नाम त्रिकुटा है। इसको शहद के साथ प्रातःकाल सायंकाल लेना चाहिए। इतना करने से जुखाम और खांसी में आराम आ जाता है। अगला एक बड़ा सरल घरेलू उपाय जिसको पुराने लोग भी करते रहे हैं, प्रातःकाल खाली पेट गर्म पानी करके एक बाल्टी में पैर रख लें और कुर्सी पर बैठ जाएं। सिर के ऊपर ठंडा कपड़ा रख सकते हैं निचोड़ करके, और शरीर पर कम्बल या लोई ऐसे ओढ़ लें। ओढ़ कर 20 मिनट तक प्रातःकाल बैठें खाली पेट गर्म पानी में पैर रख करके। इसके करने से शरीर दुख रहा है या जुखाम, नज़ला, खांसी, ये सब रोग दूर होते हैं। और यदि बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही है तो भी दूर होता है। यह घरेलू उपाय हैं। इस प्रकार से करने से जुखाम, नज़ला और खांसी दूर होती है।